सैमसंग गैलेक्सी M33 5G। यह फोन 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, 6.60 इंच टच स्क्रीन डिस्प्ले के साथ आता है। FHD प्लस डिस्प्ले है, एस्पेक्ट रेशियो है। सैमसंग गैलेक्सी M33 5G फोन ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ आता है। सैमसंग गैलेक्सी M33 5G फोन एंड्रॉयड पर ऑपरेट होता है और इसमें 128GB इनबिल्ट स्टोरेज है। कनेक्टिविटी के लिए सैमसंग गैलेक्सी M33 5G में वाईफाई 802.11 ABGNSE और USB Type-C है। दोनों सिम कार्ड पर एक्टिव 4G है। 27 जून 2023 को सैमसंग गैलेक्सी M33 5G की शुरुआती कीमत भारत में 16,999 रुपये है।